हेलो दोस्तों, मैं राजेश वर्मा। आप देख रहे हैं रिया सर्विस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वॉशिंग मशीन को जब हम ऑन करते हैं और वॉशिंग मशीन में वॉश करते हैं तो वॉशिंग मशीन की ये जो टाइमर है कई बार एक ही जगह पे अटक जाती है, ये वापस घूमकर बंद नहीं होता। दोस्तों, इस तरह की प्रॉब्लम्स वॉशिंग मशीन में आ रही है, तो कैसे हम बहुत सिंपल और आसान तरीके से इस तरह की प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, इस तरह की प्रॉब्लम्स आपके वॉशिंग मशीन में आ रही है तो बहुत सरल और आसान तरीके से आप भी अपनी वॉशिंग मशीन को ठीक कर सकते हैं। हम इस वीडियो में एग्जांपल लेकर बताते हैं कि इस तरह की प्रॉब्लम्स क्यों और कैसे होती है। दोस्तों, इसके लिए हमें सिंपल एक छोटी पेचकस या टेस्टर जैसी चीज़ लेनी है। इसके बाद यहाँ पर हम देखते हैं कि टाइमर के ऊपर जो नॉब लगी है बटन, उसको पेचकस से हम बिल्कुल इस तरह से बाहर निकालेंगे तो ये जो नॉब है ये बाहर आ जाता है। अब यहाँ पर गहराई पे हम देखते हैं कि शायद प्लास्टिक की टुकड़ा या कुछ चीज़ यहाँ पे अटक जाती है, जिसकी कारण टाइमर जो है वापस घूमकर बंद नहीं होता। तो दोस्तों, ये एक सिंपल और छोटी सी प्रॉब्लम्स होती है जिसे हम ठीक कर सकते हैं। और कई बार ये जो टाइमर के ऊपर जो नॉब है ये काफ़ी ज़्यादा बैठी होती है तो ये पैनल बोर्ड से टकराती है, इसलिए भी बंद नहीं होता। तो हमें सिंपल यहाँ पर टाइमर की जो नॉब है उसको थोड़ा सा ऊपर रखनी है ताकि ये जब ऑन करें और उसके बाद धीरे धीरे टाइमर कंप्लीट हो तो ये अपने आप बंद हो जाए। दोस्तों, इस तरह से बहुत सिंपल और आसान तरीके से हम टाइमर की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे वॉशिंग मशीन से जुड़ी एक नई वीडियो में।